हेवी है, मतलब उतना भी हेवी नहीं, स्टर्डी फील होता है। और ये बस। अच्छा, तो क्वालिटी तो फर्स्ट क्लास। तो गाइस, ये मैनुअल ज़रूरत नहीं थी पर हमने पढ़ लिया है क्योंकि बैकलाइट की इंफॉर्मेशन इस पे लिखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये पहले नोटपैड खोल लेते हैं। ये नोटपैड खुल गया है गाइस। ओह, नाइस। फील बहुत बहुत मस्त है, बहुत, मतलब जो जो फील आ रही है ना दबाते टाइम, फोर्स, और जो वेट है कीबोर्ड का, अभी इसमें लिखा है 642 ग्राम्स विथ केबल। तो यस, 642 ग्राम्स तो है क्योंकि ये थोड़ा वेट है इसको। और सेकंड चीज़ लाइटिंग का देखते हैं। दिस वाज टू इंक्रीज द ब्राइटनेस, ओके, that is the max. This decreases. This was something about the breathing. I don't know what that is about.